आलमीन वसलात वस्सलाम अला रसूलिल करीम इस प्लेटफॉर्म पर आने का मतलब ही हमारा ये था कि हम दीन के बारे में आसान फहम अंदाज में समझ में आने वाली बातों में वो बातें जो हमें मालूम तो पहले ही हैं ये वो बातें हैं जो कामन हैं बहुत बेसिक बातें हैं ये हम सबको मालूम है बस इन्हें दोहराना है और ये दोहराना इसलिए है ये याद दहानी है हम भूल जाते हैं पूरा कुरान जो है वो याद दहानी है अल्लाह ने कुरान में फ़रमाया इन् हाजही तस्करा ये तो एक याद दहानी है फमन शाह खजा अला रब ही सबीला अब ये तुम पर डिपेंड करता है कि अपने रब की तरफ आने वाले रास्ते की तरफ आते हो या नहीं तो हम ये याद दहानी पहले तो अपने आप को करानी है और फिर मैं जिनसे मुखातब मु, मुखातिब हूँ उनके लिए भी याद दहानी है कोई माने या ना माने दीन इस्लाम को वो उसकी मर्ज़ी है मगर अगर ना भी माने तो वो इसकी ख़ूबसूरती इसकी पाकिजगी इसकी नहायत ही गहरी और दिलों को छू जाने वाली तालीम इस बात की निशानदही करती है कि ये क़ानून इंसान का बनाया हुआ क़ानून नहीं हो सकता उस वक़्त भी जो लोग ख़ास तौर पर यहूदी वो एतराज़ करते थे कि किस किस्म का दीन है कि जो वाशरूम जाने तक की बातें भी अपने ईमान लाने वालों को बताता है और यही इसकी ख़ूबसूरती है कि अल्लाह और उसके रसूल ने कोई पहलू ज़िंदगी का नहीं छोड़ा जिसमें हमें हिदायत ना दी हों आज जो हम बात करने वाले हैं वो इसी मौजू पर है कि पाकि सफाई नज़ाफत ये क्या चीज़ें हैं दीन हमें इन चीज़ों का हुक्म देता है और दीन पर अमल करते हुए ये चीज़ हमारे अंदर मौजूद ना हो तो उसका मकसद है कि हमें समझने में कुछ कमी है हमारे समझने में कुछ कमी है देखिए अल्लाह ने कुरान में सबको पता है वज़ू कैसे करते हैं और नमाज के लिए वजू लाजिम है अल्लाह ने कुरान में तफसील बताई इनकी ना वाइज वाइजा कुंतुम लसलाते वाइज़ा कुंतुम लसलाते जब तुम नमाज के लिए खड़े हो फख से लू वजू हकुम पहले चेहरे को धो लो वेजी हकुम ए लललमराफे और हाथों को कौनियों तक धो लो फ़मसा हूँ बेरो से और अपने सर पर मसा कर लो वर्जुलाकुम ए लल्का बैन और अपने पैरों को टखने तक धो लो ये चार फर्ज हैं ये चार फर्ज अगर पूरे हों हमारा वजू हो जाता है अब हम वजू कर लिया है मस्जिद में मौजूद हैं मगर देखिए मैं अपने रब की ज़ात के कुर्बान यहाँ अल्लाह ने एक बहुत बारीक इशारा दिया कि ये तो है तुम्हारा मस्जिद भी आगे हो तुम वुम वाइन कुंतुम जोनोबन फारु तुमने वजू तो कर लिया है मगर याद करो इस वजू की तहारत से पहले भी एक और तहारत लाजिम है आप पर वाइन कुन तुम जोनोबन अगर फ़र्ज गुसल आप पे वाजिब हो चुका है आपको फ़र्ज शावर लेना है तो पहले फ़र्ज शावर ले उसके बग़ैर वज़ू करके भी नमाज़ नहीं पढ़ सकते हम पहले फ़र्श शावर अगर लाजिम है वो लिया अब हमने वज़ू इस तरह किया अब हम नमाज के रोज़े के हज के उम्रे के कुरान पढ़ने के हर चीज़ के लिए तैयार हैं हम और यही वो इशारा है जो अल्लाह के रसूल अलातम ने फ़रमाया शत्रीमान तहारत जो है आधा ईमान है तहारत आधा ईमान है अब हम नमाज के लिए भी खड़े हैं पाक भी हैं नमाज पढ़ भी रहे हैं कोई चीज शरण ममनू नहीं है अभी हालत में हम नमाज पढ़ सकते हैं कुरान पढ़ सकते हैं अगर हरमैन में, में है तो उम्र कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं अब हम पाक साफ हैं मगर एक और बहुत ज्यादा बारीकी और खूबसूरती और ऐसा है जैसे चमकते हुए नगीने पर और पालिश कर दी जाए अल्लाह के रसूल सलाम का वो गालिब बन हब्बान ने ट्रीट किया है तनज़फू फ़ैन इस्लामा नज़ीफ़ तनज़फू नज़ीफ़ रहो कि इस्लाम जो है वो एक नजीफ़ दीन है ये नजाफ़त है ये नजाफ़त तहारत के बाद है मगर ये फ़र्ज नहीं है ये एक एक्स्ट्रा यानी क्या कहना चाहिए हमें बताया गया है कि इसके अलावा भी एक और कदम ऊंचा है इससे नजाफ़त क्या है ये मुमकिन है कि मैं दोनों तरह से पाक साफ हूँ साफ रहूँ नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में आ चुका हूँ नमाज पढ़ भी रहा हूँ मगर अब भी मुमकिन है कि मैं नजीफ़ ना हूं उसकी बेहतरीन शराह जो है अल्लाह के रसूल सल्लाम की वो हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मस्जिद में अगर आओ तो कोई ऐसी चीज़ खाकर मत आओ कि तुम्हारे मुंह से बदबू आ रही हो स्मेल आ रही हो जैसे लहसन है प्याज है कोई भी ऐसा खाना कोई भी ऐसी सब्ज़ी जिससे साफ ज़ाहिर हो रहा हो कि आपके मुँह से स्मेल आ रही हो आप सल्ला वसम को नापसंद थी ये नजाफत है यानी दीन हमें इतनी सफाई और सुथराई के उस स्टैंडर्ड पर ले जाना चाहता है हमें कि हम सबसे मुमताज रहें, आज भी यकीन करें आप इस रूए जमीन पर मुसलमानों से ज्यादा पाक साफ कोई कौम नहीं हो सकती ये जो हमें चमकते चेहरे चमकती गाड़ियां पूरा मगरब और पूरा मगरीब और पूरा अमेरिका जो हमें खूबसूरत लिबास और खूबसूरत जिसम है यकीन करो अगर देखने वाली निगाह मौजूद हो तो ये इन खूबसूरत कपड़ों के पीछे खूबसूरत कपड़ों के नीचे इंतहाई गंदे इंसान हैं ये शर्फ़ सिर्फ़ मुसलमानों को हासिल है कि वो बाहर से हो सकता है उसके कपड़े फटे हुए हों पुराने हों मगर इन कपड़ों के नीचे एक पाक साफ जिसम मौजूद होता है उनका और ये बात हम उनकी कर रहे हैं जो अल्लाह के अहकाम पर अमल करते हुए उसके सामने झुकते हैं उसके हजू सजदा करते हैं उसकी उनकी मस्जिदों में हाजिर होते हैं उसके क़ुरान की तिलावत करते हैं उसके अहकाम पर अमल करते हैं तनजफ़ु फ़इन अल इस्सलाम नजीफ साफ़ सुथरे रहा करो कि इस्लाम एक साफ़ सुथरा दीन है ये नज़ाफत की एक, एक मिसाल दी हमने हमने दूसरे आम तौर पर हम ये बोल जा, हम भूल जाते हैं और गिबा ये समझते हैं कि ये गालिबा कहना नहीं चाहिए किसी को या एक बहुत बुरी बात है यकीन कीजिए हम सब का एक दूसरे पर हक़ है पहले आप देखें घर वाले एक घर में रह रहे हैं बहुत मरतबा ऐसा होता है यकीन कीजिए ये मुशाह है और बहुत मरतबा का मुशाह है इतने इतने नेक और पारसा लोग जिनकी ज़िंदगी बहुत मतकीाना तौर तो पर गुजर रही होती है अगर कभी बैठ कर आपके साथ गुफ्तु करें तो उनके साथ सामने बैठ कर गुफ्तु करना बहुत मुश्किल हो जाता है इसलिए कि उनके मुँह से इतनी स्मेल आ रही होती है कि आप बर्दाश्त नहीं कर सकते आप अंदाज़ा लगाएं ये भाई या ये बहन लाजिम है किसी के घर में हम अपने घर में रह रहे हैं अगर छोटे हैं तो वो किसी के बच्चे हैं बड़े हैं तो किसी के माँ बाप हैं जवान हैं तो हम मियाँ बीवी हैं क्या हमें घर में महसूस नहीं होता कि हमारे मुंह से कोई जो है वो स्मेल आ रही है और ये एक बात और याद रखिए ये इंतहाई जो बहुत इस मॉडर्न मुल्क में जहाँ हम रहते हैं वहाँ के जो तो डेंटिस्ट हैं उनका कहना है कि बहुत कम ऐसा होता है कि मुंह से आने वाली बदबू किसी बीमारी की हो ये ज़्यादातर लापरवाही का नतीजा है कि हम अपना मुंह सही तरह साफ़ नहीं करते हम अपने दांत सही तरह साफ नहीं करते दांतों के दरमियान फ्लाश नहीं करते सुबह उठकर अच्छी तरह दांतों की सफाई नहीं करते इस वजह से हमारे मुंह में ये स्मेल होती है अगर ये इंसानी कमज़ोरी है दूसरी कमजोरियों की तरह हम में ये कमज़ोरी अगर है सबसे पहले घर वालों का हक़ हाँ है कि मियाँ बीवी को कहे कि अपने मुंह की सफाई का ख्याल रखो बीवी अपने मियाँ से कहे मैंने महसूस किया है इसमें कोई बुराई नहीं है बजाय यह कि बाहर जाकर हमें शर्मिंदगी हो बेहतर है कि घर में हम इन चीज़ों का ख्याल रखें अपने बच्चों को देखें बच्चों की जुराबें देखें सॉक्स देखें कल जुम्मे के दिन जुम्मे के दिन एक मस्जिद में मैं बैठा हूं दो तरफ मेरे बच्चे बैठे हुए थे बच्चों से मुरादी है एक तो तकरीबन सत्रह अठारह साल का जवान लड़का था एक बारह चौदह साल का बच्चा था उनकी जुराबों में इतनी स्मेल थी कि मेरा बैठना मुश्किल हो गया हालांकि वो दोनों बच्चे इंतहाई साफ सुथरे कपड़े पहने हुए थे जिसम उनका साफ था सर उनके ढके हुए थे खूबसूरत माशाल्लाह चेहरे प्यारे मगर जुराबें इतनी गंदी कि मैं बैठ नहीं सका उनके दरमियान ना अंदाजा लगाएं जिन घर में वो बच्चे थे तो उनकी वालना को मालूम नहीं होता होगा उन जूतों में कितनी स्मेल होगी जिनमें ये जुराबे जिनमें ये जुराबे रखी गई हैं जब रात को सोएंगे उनके पैरों में कितनी बुरी बदबू होगी उस बिस्तर का क्या हाल होगा जिसमें ऐसे गंदे पैर आठ दस घंटे जो है लेटे रहते हैं वो लिहाफ हो या चादर हो या बिस्तर हो इसका मतलब है कि उन वालदा को इस बात का ख्याल ही नहीं है ऐसा नहीं हो सकता कि बुदबू और खुशबू इंसान को महसूस ना हो मगर हमारे लिए हर चीज़ इतनी रूटीन बन जाती है कि हम उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते इसकी तरफ ये कोई बुराई नहीं है जब अल्लाह और उसके रसूल ने इशारा किया है जब अल्लाह ने उन सहाबा को कह दिया जो क़ुरान और सुन्नत पर उनसे अच्छा अमल कयामत तक कोई इंसान नहीं कर सकेगा उन्हें भी ये बताया है कि मस्जिद में आया करो तो ये दूसरे लोग भी मौजूद होते हैं यहाँ पर जिस तरह मुंह की समेल है इसी तरह दूसरी तमाम समेल पर कयास कर कर हम बात कर सकते हैं कि ये भी नापसंदीदा है आप देखिए एक मस्जिद में अब जहाँ जहाँ मैं रहता हूँ पहले किसी और मस्जिद में नमाज पढ़ते थे जोहर के वक्त इमाम नहीं होता तो कोई एक भाई जो है वो नमाज पढ़ा दिया करते थे खड़े होते थे जमात में होते थे एक दिन वो देर से आए और मेरे बराबर में खड़े हो गए ना अल्लाह अकबर यकीन करें आप कि मेरा नमाज पढ़ना मुश्किल हो गया हो उनके ये जो आर्म पीठ है जिसे उर्दू में हम बाजुओं के दरमियान बगल कहते हैं जिसको इतनी स्मेल थी कि मैं आपको बता नहीं सकता बाशरा है जुब्बा पहना हुआ है उन्होंने ना हर रोज जोहर की नमाज पढ़ाते हैं आकर और उनके जिस्म के इन हिस्सों में से इतनी सख्त एसिडिटी की स्मेल कि जैसा लगता था वल्लम कितने दिन से आए नहीं है अंदाजा लगा लिए मैं प्रैक्टिकल मुस्लिम हूं तो प्रैक्टिकल मुस्लिम है पंजब्ती आकर नमाज पढ़ते हैं और उनके जिसम की गंदगी का ये हाल है तो दीन से क्या सीख रहे हैं फिर हम ये तो वो लोग हैं जो मतलब प्रैक्टिकल मुस्लिम हैं इनका ये हाल है कि एहसास भी नहीं अब जिस घर में ये रहते हैं ये एक आदमी की बात नहीं है ऐसे कितने ही आदमी हैं अभी मैं पिछले दिनों पाकिस्तान में था यकीन करें अल्लाह पर वहां पानी की क्या कमी है क्या इंसान गुसल नहीं कर सकता नहा नहीं सकता और कुछ नहीं है तो गीला कपड़ा कर कर ही इन हिस्सों को जो है हम साफ कर सकते हैं यहां भी यहां तो और ज्यादा सहूलत है फिर भी अगर ये हालत हो कि हमारे जिसम के इन हिस्सों में से ऐसी बुदबू आ रही हो कि हम खड़े ही ना हो सके तो उन घरों में क्या हालत होगा उन घर वालों के कपड़े कैसे होते होंगे ये अपने कपड़े जहां हैंग करते होंगे उन उनकी जो उन जगहों की क्या हालत होगी क्या मुमकिन है कि घर वालों को मालूम ना हो अगर मालूम है तो क्यों नहीं शेयर करके उन्हें बताते क्या आप जो है आ, ऐसा लगता है कि ये तो पता नहीं कब से नहीं नहाए तो भाई कभी नहा लिया करो बहन बेटी शोर को भी बोल सकती है बाप को भी बोल सकती है भाई को भी बोल सकती है भाई अपनी बहन को भी बोल सकता है शोहर अपनी बीवी को बोल सकता है बीवी शोहर को बता सकती है सब चीज़ें वो हैं जो हमारी पर्सनालिटी मजरू कर देती हैं कितने खूबसूरत माशाल्लाह आप, आपका जिसम है आपका अल्लाह ने इतना खूबसूरत चेहरा दिया है दीन पर आप अमल करने वाले हैं और जिसम का ये हाल है कि हम जो है वो इन बातों तक का ख्याल नहीं रखते किसी एक मस्जिद की बात है मगरिब का टाइम है कोई जमात आई है बाहर से उनके लिए बताया उनके अमीर ने कि फ़लाँ भाई जो यहाँ मौजूद हैं इन्होंने सारी ज़िंदगी दीन के लिए वक्फ़ की हुई है इन्हें और कोई काम नहीं है अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए ये अपने लगे रहते हैं ये मगरिब का टाइम था इशा के टाइम जब वो बुज़ुर्ग दाखिल होने हुए लगे तो एक भाई ने उनके जूते उठाकर सिर्फ यकीन कीजिए इन दो उंगलियों में से जूते उठाकर शेल्फ पे रख दिए वो भाई हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी दीन के लिए वक्फ की हुई है ये भाई का कहना है कि जब मैंने सुन्नतों की नीयत बांधी सुन्नत की नीयत पहली रकात में जब सजने में गया तो मुझे ऐसा लगा कि इंतहाई गंदगी की स्मेल है जो कहीं से आ रही है नमाज मुझे पढ़नी मुश्किल हो गई और जब भी सजदे में जा रहा हूँ जब वो कह रहे हैं कि मुझे ये बुदबू आ रही है ना सलाम फेर कर सबसे पहले मैंने कारपोट कारपोट कारपेट को कारपेट को चेक किया कि यहाँ शायद कोई जंग गंदी जुराबे लेकर आया है खड़ा हुआ होगा कोई बच्चा कोई बड़ा वहाँ मैंने देखा वहाँ भी सम्मेल नहीं थी अब जब अपने हाथों को मैंने अपने सूंघने की कोशिश की तो ये दो उंगलियां जिनसे मैंने जूते उठाए थे वो कह रहे हैं ये उंगलियां है इस तरह सड़ रही थी जैसे फिल्त या गंदगी में डुबोई हुई है मैंने अल्लाकबर अल्ला अकबर अकबर यानी अंदाज़ा लगाएं जिन भाई का दूसरे लोगों का दावा है कि दीन की खिदमत के लिए इन्होंने सारी ज़िंदगी दे दी है उनकी सफ़ाई का ये आलम है सफ़ाई जो आधा दीन है सफ़ाई जो न, नजाफत जो इतनी सुथरी है कि अल्लाह के रसूल को मुंह की स्मेल भी अच्छी नहीं लगी उन दीन की खिदमत करने वालों का ये हाल है कि उनके जूते इस तरह सड़ रहे हैं उनकी जुराबें इस तरह गंदी हैं मुताफन हैं कि जो पांच सेकंड भी नहीं लगे होंगे भाई को जूते उठाकर शेल्फ में रखने में मगर वो उंगलियाँ तक सड़ गई उनकी ये वो बारीकी हैं ये वो बातें हैं जो हमें मालूम होनी चाहिए और घर में कोई मौजूद है दोस्तों में जमात में दीन के हल्के में अपने उस भाई को औरतें अपनी उस बहन को ये बातें ज़रूर बताएं क्योंकि इनसे बहुत अच्छी अच्छी पर्सनैलिटी भी मजरू हो जाती हैं लोग कतराने लग जाते हैं और ये दीन के मिजाज के भी खिलाफ है दीन का मिजाज यही है आप सलात के ज़माने में रसूल अल्लाह वसल्लम को देखिए कि आपकी नफासत का क्या हाल था साहबा को आपने क्या क्या सिखाया ये ही हम पर भी लाजिम है कि हम अपने आप को दीन पर चलते हुए हमारा दीन ही पाक साफ है वो पाक साफ की हमें तालीम देता है वो तहारत की हमें तालीम देता है इस तहारत के साथ साथ हमें नज़ाफत का भी ख्याल रखना है मस्जिद में आने से पहले अपना मुंह साफ़ कर लें दांतों में बुर पेस्ट नहीं तो बुरश ही कर लें कुरली कर लें कोई इलायची का दाना डाल लें आज तो बहुत ऐसी चीज़ें हैं जैसे अपने छोटे छोटे पाउच मिलते हैं सौंफ सुपारी वगैरह के थोड़ी सी मुंह में लें जो मुंह में खुशबू आती रहे ये अच्छा रहेगा या मेरा मुंह सड़ रहा हो वो अच्छा रहेगा मेरी बगलों में से बदबू आ रही हो वो अच्छा रहेगा मेरे जुराबें सड़ रही हो, वो अच्छा रहेगा मेरे जूते मुताफन हों मेरे घर के मेरे घर के बिस्तर ऐसे हों हम सबको सोचना चाहिए अल्लाह हमें और आपको तोफीक दे कि हम किताब इलाही और अल्लाह के रसूल सलातम के फरमान पर अमल करें वमा अलैना अलबला व आखिर तवाना अनिलहमदल रबालमी हर दफ़ा की तरह आज भी मैं याद दिलाता हूँ कि ऐसे मसाइल पर भी कोई भी अगर आपको मशवरा देना हो तो आप उर्दू में भी हमें मशवरा दे सकते हैं इन शाला उसका जवाब देंगे हम आपको असल वरहतल वबरकू